अरे मोनू, इतनी रात हो गई है, घर नहीं जाना है क्या? चल तुझे बाइक से छोड़ दूं। नहीं यार, आज मूड नहीं है। क्या हुआ भाई? यार मेरी मम्मी की तबीयत बहुत खराब है, परसों उनका ऑपरेशन है और कम से कम 1 लाख रुपए लगेंगे। यार मैं हूं ना, तू इतनी टेंशन क्यों ले रहा है? तू क्या मेरी मदद करेगा? तेरे पास खाने को दाने तो है नहीं। इतना लेबर कह ही रहा होता है कि अचानक उसका हाथ मशीन में चला जाता है। अरे मैंने तुझे मना किया था ना, अब चल घर चल। जो बुरे वक्त में साथ न दे वो दोस्त ही कैसा।